बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रन रहीकम दोस्तों दोस्तों मैं अम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खरीत से होंगे तो दोस्तों आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त आपको मलूम देने वाला हूँ और कोशिश कीजिएगा कि आप भी मेरी इस मालूम पर अमल करें तो दो लोग जिनमें क़यामत के दिन अल्लाह पाक खुद सुलह करवाएँगे कौन होंगे वह खुश नसीब लोग आए जान लेते हैं तो दोस्तों हजरत से तवायत है कि नबी करीम सल व्ल् फ़रमाते हैं कि क्या मत के दिन दो आदमी आपस में जगड़ रहे होंगे और एक कहेगा कि इस शख्स ने मुझ पर जुलम किया है अल्लाह पाक इस जालम से फ़रमाता है कि अपने लम का बदला अदा करो जालम जवाब देता है यारब अब मेरे पास कोई नेकी बाकी नहीं रही के लम के बदले में इसे दे दूँ तो वो मजलूम कहता है कि अः अल्ला मेरे गुनाहों का बोझ इस पर लाद दे ये कहते हुए नबी करीम सल्हल आब दीदा हो गए और फरमाने लगे वह बड़ा ही सख्त दिन होगा लोग इस बात के हाजतमंद होंगे कि अपने गुनाहों का बोझ किसी और के सर दर दें अब अल्लाह तालब इंतकाम मजलूम से फरमाएगा कि नज़र उठाकर जन्नत की तरफ देखो वो सर उठाएगा जन्नत की तरफ देखेगा और अर्ज़ करेगा कि यार अब इसमें तो चांदी और सोने के महल हैं और मोतियों के बने हुए हैं यारब क्या ये किसी नबी किसी सदीक और शहीद के हैं अल्लाह ताला फरमाएगा जो इसकी कीमत अदा करता है इसको दे दिए जाते हैं वो कहेगा यार अब भला इसकी कीमत कौन अदा कर सकता है अल्लाह ताला फरमाएगा तो इसकी कीमत अदा कर सकता है अब वो वर्ज़ करेगा अब किस तरह अल्लाह कर शाद फरमाएगा इस तरह के तू अपने भाई को माफ़ कर दे वो कहेगा यारब मैंने माफ़ किया अल्लाह पाक फरमाएगा कि अब तुम दोनों एक दूसरे का हाथ थामे जन्नत में दाखिल हो जाओ इसके बाद आप सल ने फरमाया अल्लाह ताला से डरो आपस में सुलह कैम रखो क्योंकि क्यामत के रोज अल्लाह पाक भी मोमनो के दरमियान सुलह करवाने वाला है दोस्तों आप अपने रिश्तेदार अजीजों का ख्याल रखे क्योंकि एक मरने वाले इंसान को नहीं मलूम कि तुमने उसके लिए कितने आंसु बहाये लेकिन एक जिंदा इंसान को मरते दम तक याद रहेगा कि तुम्हारी वजह से इसने कितने आंसू आए जो भी रिश्ते पास हैं खुदा इनकी कदर कीजिए तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक और शेयर जरूर करना है हो सकता है कि ये बात किसी के दिल में उतर जाए और उसकी अकबत जो है वो सवर जाए तो दोस्तों जैसा की मैं आपको हर वीडियो में कहता हूँ इस बार भी कहूँगा कि आपने इस वीडियो को देखा उसके लिए आपका शुक्रिया दो में याद रखियेगा अल्लाह हाफिज अल्ला हम